मेरा ओए बता दो मम्मी कोई आ जा तो पूरी जा पता ही आएगा भी सोचे नहीं कभी किसी भी चीज का आज मौसम तो मजेदार है क्या मंगवा लो फिर यार इसी चीज एंजॉय ओके और परे कर रहा है मेरी ना आ गई गंजा आ गया उसको हल्का से हाँ सही है व्यूवर्स आप भी आ जाएं अगर कर रहे हैं तो DHA फेज 2 में नहीं चला दो बंद कर एक मिनट करो बाहर नाज़रीन सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं ठीक है बारह सर्दियों की चेक करें हाय हाय इधर अगर बेगम साथ हो ना अपना ही चास है ओ आई ना हाँ अंदर से मावना है ना चाव से ओ आ रही हो कैसे राम की तरह है ओ है बंदा बना है